ड्राई कफ़ के लिए, खुश्क खांसी के लिए कोई होम रेमेडी बताएं। तो उसके लिए आज बहुत ही बेहतरीन नुस्खा एक आपके साथ शेयर करूंगी। इतना ज़बरदस्त ये रेमेडी है, आप घर में बना के रख सकते हैं और अपने किसी भी एज के बेबी को या बड़ा कोई भी हो तो वो ये ले सकता है। मेडिसिन से कई गुना बेहतर है ये कि आप घरेलू नुस्खे इस्तेमाल कर लिया करें। खांसी के लिए कोई सिरप यूज़ ना किया करें। पहले आपने अजवाइन लेनी है, उसे आपने साफ़ कर लेना है और तवे पे उसे सेक लेना है। जब उसका कलर चेंज हो जाए तो उस टाइम पे आपने इसे पीस लेना है। आप जैसे आपको इजी लगे वैसे आप इसे पीस लें और उसके बाद इसमें आपने शुगर ऐड करनी है। शुगर आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें। आपका ईजी सा और बेहतरीन होममेड नुस्खा तैयार हो गया और आप इसे घर में यूज़ करें।